हाय फ्रेंड्स, ये मेरे पास सैमसंग का A21s मोबाइल है। इसमें रिंगर का प्रॉब्लम है। ये दूसरा टेक्नीशियन के पास दिखाए थे। इसमें स्पीकर भी चेंज किया हुआ है, सब बोर्ड भी चेंज किया हुआ है। ठीक है, ये भी नया लगा है, ये भी नया लगा है, ये ओरिजिनल लगा हुआ है। बहुत कुछ करके देख लिया है, ये हुआ नहीं है। चलिए पहले आप लोगों को मैं चेक करवा देता हूँ जो इसमें ओरिजिनली प्रॉब्लम है कि नहीं, पूरा दिखाऊंगा। साउंड में चलना है, फिर वॉल्यूम पे चलना है। अभी स्पीकर को लगा लेना है। ऐसा नहीं है जो बिना लगाए आप लोगों को चेक कर दिया जो साउंड नहीं आ रहे। ये देखिए, स्पीकर को मैंने लगा दिया। ठीक है, अभी वॉल्यूम को अप डाउन कर रहे हैं, आगे पीछे कुछ नहीं हो रहा है। ठीक है, ये प्रॉब्लम कहाँ से आता है यही आप लोगों को देखना है। पहले तो वोल्टेज चेक कर लेना है जो प्रॉपर से आ रहा है कि नहीं इधर। ठीक है, अभी मल्टीमीटर को बजर पे रख लेना है। रख के ये जो है आपका यहाँ पर चेक कर लेना है। देखिए, इधर वैल्यू आ रहे, इधर नहीं आ रहे। ठीक है, यहाँ से इसके जो 6 नंबर 7 नंबर पॉइंट है वहाँ से ही होता है। सॉरी, चलिए इसको मैं सॉल्व करके आप लोगों को दिखाता हूँ। क्योंकि बहुत वीडियो में आप लोग देख सकते हैं, उसमें जो है यहाँ पे जंपर किया हुआ है, लेकिन ये जंपर में भी होता है, ऐसा नहीं है जो नहीं होता है। पहले मदरबोर्ड को सही से निकाल लेना है। ठीक है, देखिए शायद वो मदरबोर्ड पे काम करना चाह रहा था, मदरबोर्ड में स्टिकर उठाया हुआ है। ये जो स्टेंसिल है इसको निकाल लेना है, इसमें ही आप लोगों का काम करना है। ये दोनों ख़राब था। मैं रजिस्टर निकल के पूरा एकदम जो पॉइंट है वो पॉइंट उल्टा का मतलब आईसी से जो निकला है वहाँ से 2 पॉइंट निकल के मैं ये जो स्पीकर का 2 पॉइंट है यहाँ पर मैं जंपर कर दिया। ये कर देने से आपका ये जो स्पीकर का प्रॉब्लम था ये सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, आप जूम करके मैं आपको दिखा सकता हूँ। मैं और एक भी मेरे पास बोर्ड है, सेम बोर्ड। ये देखिए, ये जो काला काला 2 रजिस्टर था मेरे ये वाला जो मोबाइल था इसमें शॉर्ट था। ठीक है, देख सकते हैं ये जो काला काला दोनों है, ये दोनों यहाँ पर शॉर्ट था। ठीक है, मैं जंपर करने का बाद भी वो हुआ नहीं, पता नहीं वो दोनों ख़राब था या कुछ था। फिर मैंने जो क्या किया, ये जो पूरा एकदम निकल के वो एकदम पूरा एकदम अच्छे से आप लोग को मैं दिखाता हूँ। देख सकते हो, पॉइंट निकल के 2 पॉइंट से जंपर निकल के ये नीचे का साइड में मैं जंपर मार दिया। ये कर देने से आपका स्पीकर वर्किंग होगा। ठीक है, मैं एक बार आप लोगों को मैं चला के देखिए, इसमें मैं 2-3 घंटा से माथामारी करके फिर मैं ये वीडियो बनाया। ठीक है, मैं बनाना नहीं चाहता था क्योंकि इसमें बहुत सारा मेहनत लग गया, क्योंकि 2-3 बार मैं जंपर किया फिर भी नहीं हुआ। ठीक है, इसलिए मैं क्या किया, वो दोनों को निकल ही दिया। एकदम निकल के पूरा आईसी का जो पॉइंट है, आईसी का नहीं, ये जो रजिस्टर का पॉइंट है वो पॉइंट उल्टा साइड से दोनों निकल के ये दोनों में जंपर कर दिया। ये जंपर करने से हो गया है। चलिए मैं एक बार ऑन करके आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। ठीक है, देखिए मैं कुछ करता नहीं हूँ। ये देखिए, सेटिंग्स पे गया, वॉल्यूम पे गया, ये वॉल्यूम अप डाउन आप लोगों को मैं चेक करवा रहा हूँ। बस देखिए, आप लोग जब ये स्टेंसिल निकालेंगे इसमें ये काला 2 रजिस्टर दिखेगा। ठीक है, ये देख सकते हैं, फोकस ले, ये देखिए ये 2 काला रजिस्टर निकले। ये दोनों नीचे का साइड से जंपर कर दीजिएगा तो हो जाएगा। मेरा ये 2 खराब था। ठीक है, एक वोल्टेज दे रहा था, एक नहीं दे रहा था, इसलिए हो नहीं रहा था। मैं दोनों को निकाल दिया। निकाल देने के बाद इस साइड से नहीं, आप लोगों को उल्टा साइड से जंपर कर देना। इस साइड से नीचे का जो ये ऊपर का जो साइड है, ऊपर का साइड से एकदम नीचे स्पीकर का लाइन में सीधा जंपर कर देना। ये जंपर करने से आपका
ये प्रॉपर काम करेगा। ठीक है, मेरा ये 2 ख़राब था इसलिए मैं 2 निकाल दिया। ये आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। ठीक है, मैं सीधा एकदम अंदर के साइड में जंपर कर दिया। ठीक है, देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं एक बार क्या करता हूँ, आप लोगों को पूरा एकदम मोबाइल पैकिंग करके पूरा सेट करके फिर आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। ये देखिए, ठीक है, ये जो जंपर क्या हुआ है, ये मास्किंग टेप ऐसे टेप लगा के आप लोगों को कवर कर देना है क्योंकि ये शॉर्ट ना हो। ठीक है, चलिए वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चैनल में नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ठीक है, ये जो जंपर वायर है आप लोगों को कवर कर देना है। और ये जो स्क्रू है इसको कसना नहीं है, ये कसने से ये टूट सकता है। ठीक है, चलिए, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।